गुड मॉर्निंग गाइस। सो अभी बजे हैं सुबह के 7 और मैं हूँ किचन में। रचिता का नाश्ता बना रही हूँ, ब्रेकफास्ट बना रही हूँ बिकॉज आपको पता ही है कि मम्मी घर पे नहीं है, तो आज ब्रेकफास्ट रचिता का मुझे ही बनाना है। और मैंने सोचा आज उसके लिए कि मैं बनाऊँ बेसन का चिला। सो चलते हैं, बनाते हैं रचिता के लिए बेसन का चिला। वो सो रही है अभी, तो जब तक वो सो रही है तब तक मैं उसके लिए ब्रेकफास्ट रेडी कर लेती हूँ। चूं चूं तो वो करने लग गई है वैसे भी, तो चलो। दूध उसका मैंने गर्म होने रख दिया है, तो वो उठेगी तब तक उसका दूध रेडी मिलेगा उसको। और बाकी अभी हम बेस। सो फ्रेंड्स, मेरे चिल्ले का बैटर रेडी है, मेरा फ्राई पैन रेडी है जिसमें मैं चिल्ला बनाऊंगी। फ्राई पैन में बनाती हूँ, सो वो भी मेरा रेडी है। सो अब हम बनाएंगे चिल्ला। रचिता, रचिता गुड मॉर्निंग बच्चा। जय सिया राम, जय सिया राम। नून प्रणाम, खड़े हो बच्चे। गुड मॉर्निंग गाइस, ये मेरा चिल्ला रेडी है। रचिता का टिफिन मैंने पैक कर दिया है, उसमें मैंने 1.5 चिल्ला और एप्पल रखे हैं। रचिता उठ चुकी है, अभी इसको मैं बाहर लेके आई हूँ थोड़ी देर। सो फ्रेंड्स, इतने दिन मस्ती करके इंजॉय करके आज रचिता का स्कूल जाने का बिल्कुल मूड नहीं है, और हल्का हल्का इसको कोल्ड भी हो रखा है आज। तो देखती हूँ, मैं भी ज़्यादा ज़िद नहीं करूँगी। अगर इसका मन होगा जाने का, ही खुद बोलेगी कि हाँ चलो, तो फिर मैं इसको भेज दूँगी, अदरवाइज़ मैं स्कूल नहीं भेजूँगी इसको। ब्रेकफास्ट रेडी है, इसका टिफ़िन बॉक्स मैंने रेडी कर दिया है, बट मैडम का मूड नहीं है। जाओगी स्कूल रची? नहीं जाओगे बच्चा? मैम का फ़ोन आया था, आपकी मैम का, कि रची को स्कूल भेजो आप। मैं मना कर दूँ मैम को? बोल दो मैम नहीं आएगी रचिता आज स्कूल। ओके ठीक है, बोल देती हूँ। ओके चलो, सबको बाय कर दो फिर। गाइस, रचिता वापस सो चुकी है और मैं इसके भी नज़र उतार रही हूँ। मुझे डाउट है इसको नज़र भी हो सकती है शायद, तो नज़र उतारने के लिए मैंने बत्ती ली है, इसमें सरसों का तेल लिया है, और 7 बार इसको पूरा राउंड राउंड रचिता के ऊपर से लेकर नीचे तक इसको करूँगी मैं। नज़र थी बहुत तेज़, एक बार और शाम को उतार दूँगी इसकी, तो फिर शायद ये थोड़ा ठीक फील करेगी। अभी मैं लगती हूँ थोड़ी क्लीनिंग वगैरह कर लूँ, काफ़ी दिन में घर में घुसे हैं तो थोड़ी क्लीनिंग भी करनी होगी। सो गाइस, मैंने नहा लिया है, किचन क्लीन कर लिया, नहा लिया, डस्टिंग हो गई है, सारी क्लीनिंग हो गई। मेरी दीदी अभी आई हैं, झाड़ू पोछा करेंगी, और मैं अभी पूजा कर रही हूँ बिकॉज 2 दिन हो गए पूजा हुई नहीं है घर पे। सो आज थोड़ी अच्छे से पूजा कर लेती हूँ। मिलती हूँ आपसे पूजा करने के बाद। सो मेरी बेटी उठ के आ गई अपने आप ही। इसको अभी थोड़ा ठीक फील हुआ तो ये खुद उठ के बाहर आ गई। मैं पूजा कर रही थी और ये आ गई। क्या खा? दूध पीना में बेटे को? दूध तो ये पी के सो गया, तो बम हो गया। बम कर दिया आपने? ओके चलो कोई बात नहीं, बैठ जाओ। सो अभी मैं नाश्ता करूँगी, भूख लग रही है बहुत जोर की, आज मैंने चाय भी नहीं पी है। सो अभी बस मैं चिला बनाया हुआ रखा है, वो खाऊंगी, और नाश्ता करके फिर देखते हैं कुछ और। रचिता को रेडी करना है। नाश्ता कर लो। रचिता का लंच बॉक्स अभी रचिता की मम्मा फिनिश कर रही है। और रचिता क्या फिनिश कर रहा है? एप्पल, चीज, एप्पल। रचिता एप्पल फिनिश कर रहा है ना? चीज। सो गाइस, रचिता को भी मैंने यही दिया है। इसका सॉस खाने का मन था, ये बार बार सॉस मांग रही थी मुझसे, तो मैंने इसको सॉस और एक चिल्ला दिया है। देखो इतना इसने खा लिया है, और अपने आप ही खा रही है, मुझसे नहीं खा रही। तो आप पे ही खाऊंगी मैं, अपने आप खाऊंगी। तो मैंने कहा ठीक है, जितना तेरे को खाना है तो खुद खा। अब ये खुद तोड़ तोड़ के छोटी छोटी बाइट्स खा रही है अपने आप।
रचू बेडशीट में नहीं पोंछना बेटा, ठीक है। रचू हाथ बेडशीट में साफ नहीं करना, ओके। अपने हैंकी से कर लेना। कहाँ है आपका हैंकी? हैंकी कहाँ है आपका? वो रखा। हाँ, अपने हैंकी से हैंड साफ करना, ओके। या फिर हैंड वॉश करा लेना मम्मा से आके। अभी खुश हो जा। नन्ना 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 कब से लगा था? उठते ही चालू होगी नन्ना मम्मा नन्ना। मम्मी आते हुए लेके आई है हमारे लिए छोले समोसे। बेटे ने अभी नहा लिया है, थोड़ा सो के उठी है, तब से थोड़ा ठीक फील करी है। बहुत सोई है, 12:30 बजे ये सोई थी और अब उठी है 5 बजे। तो उठ के थोड़ा इसने बेटर फील किया, तो खुद ही बोल दिया कि मम्मा अब मेरे को नहाना करना है। तो फिर मैंने इसको नहला दिया। अब ये थोड़ा फ्रेश फील करी है। इतनी ठीक नहीं है, थोड़ा कोल्ड है हल्का हल्का अभी भी इसको, बट या पहले से बहुत बेटर है अभी ये। आज इसके चक्कर में पूरे दिन मेरा भी मन नहीं लगा, क्योंकि बच्चा बीमार होता है ना तो कुछ भी मन नहीं लगता घर पे। मेरा बिल्कुल मन नहीं लगा। मम्मी आ गए हैं और मम्मी के आने के बाद से भी काफ़ी ठीक है, काफ़ी बेटर फील कर रही है। हाँ बेटा, हाथ में लग गई मम्मा के ना। पाउडर लगाऊं? क्यों? मम्मी रचिता को पकड़ो। रचिता कहाँ भाग गई है? रचिता को पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब मैं दाई पी रहा हूँ। जल्दी दिखाओ अच्छा बच्चा बन के दाई कैसे पीते हैं मेरे बेटा। मम लाओ, ऐसे नहीं कर, मम ला रही हूँ, मम ला रही कर दो।